अभी मोटे सुबह सुबह कितना ठूसता। चल नीचे आ और मछली बना। अरे चंपा बेबी किसे कॉल कर रही हो? तुमसे क्या? अरे चमेली घर आजा, पार्टी है मेरे। अरे मैं भी चमन भाई को बुलाता हूँ। अरे बाबू भैया का मैसेज लगता है, जाना पड़ेगा। कबाड़ी वाला, अरे ये कबाड़ी वाला आ गया। अरे मेरा भी कबाड़ी ले लो। अरे दीदी ये वॉशिंग मशीन का क्या करोगे? इसे भी दे दो, चलो ले जाओ। अबे ये तो उठ ही नहीं रहा। अरे जोर लगा के बाबू भैया। अबे तुम लोग से नहीं होगा, रुको मैं हटा देती हूँ। अरे वाह दीदी आप में तो बहुत दम है, लगता है ये लोग कुछ खाया ही नहीं है। अरे बाबू भैया चलो अब बाहर आ जाओ, आज तो जमकर पार्टी करेंगे चमन।